देखिए दोस्तों, यहाँ पे प्लम्बर का काम दोस्तों, प्लम्बर ने क्या किया है, जब भी पाइप लगाया है दोस्तों, साथ ही साथ उसने अपना मसाला डाल दिया है दोस्तों। जो हमारा सैंड और सीमेंट का जो हमारा मिक्सचर होता है दोस्तों, उसमें बीच बीच में डाल दिया है ताकि वो पाइप बाहर ना आए दोस्तों और उसके पोजीशन से हिले ना। दोस्तों कई प्लम्बर क्या करते हैं, ऐसे ही पाइप डाल देते हैं दोस्तों, हुक लगा देते हैं, फिर छोड़ देते हैं। उससे क्या होता है दोस्तों, प्लास्टर के समय जब मिस्त्री प्लास्टर करता है तो उसको नॉलेज नहीं रहता दोस्तों, वो प्लास्टर कर देता है और जो हमारा पॉइंट है वो इधर उधर हो जाता है।